हाय फैमिली। तो देखिए आज मैं हूँ मलनाडु किचन में जो है कोमपल्ली हैदराबाद में। और देखिए भाई इतनी बढ़िया बढ़िया डिश यहाँ पे अपने पास रेडी हो गई है। तो यहाँ पे है बिरयानी, मटन और यहाँ पे भाई देखिए क्या बात है, यहाँ पे है चिकन लेग पीस